देखना है कैमरामैन है मो सान जा पड़े मु खाली कैमरामैन ये रांधिबो आ मु खाली खाई देखिले सांग माने सान जा आइला हम पावर टा टी पड़िला हैला से दिन को कहबी अपा को अपा टी क्यों कुहे मते कोन आउची किया कहि जे ए ये आइला गुरु आ तांके खाली बढ़ाली आमे सब की हाली देखुन साग मैंने ये गला संध्या संध्यारे ना आमर धुआ हो गाड़ी सब धुआ हो ट्रैक्टर बाइक सब धुआ हो काली दशहरा हम ना यहाँ नवमी वीडियोटा तो गाड़ी धुआ हो भाविली आप सेयार करदेवी तो सेयार कर साग मैंने बाइक आउ माने ट्रैक्टरटा भाई आउ ड्राइवर सब मिसिक धोचनी मोटर लगे तो देखे नेली तो आमर देखो भाई केमती स्टाइल पूरा मोटर लगे तो पानी धोबार व्यस्त व्यस्त पूरा चकाचक करदे बोधे ट्रैक्टरटा को आठ आम सामान सब सब सामान जाक जो आम पूजा हे ना तो महाना लोक आ ट्रैक्टर जिनस बिलर जिनस सब पूजा हे धुआ चलती केते सारा वर्षा बाबू माने मो पुओ आउ समस्त धोईक नहीं रखुच्च गोटे घरे ये देखते बाबूर आ मो बड़ पुअर नहीं धुआ गला ना सामान सब निण बासी रेंची तापी ये सब जिनस सब मिस्त्री जिनस मार्तुली ये सब तो नहीं रखिले अपार आहु बड़ पुअर आ बाबूर नहीं सब तो वर्षा कि वर्षा सांग मैंने पूरा प्रबल वर्षा वर्षा ही गला समस्त आनिक यही घरे ही रखीदे आ जो धान ओजन कराए ना धान ओजन कराए तार निखिति बटकारा यही सब जिनस सब अच्छी सब धोईक पूरा रेडी काली सकाଳେ आमर सज बस सांग मैंने सामान सज सज ही कहबू आम तो सज बस सब ये धोईक रखाईगला आउ लगा तो घर द्वार सब पोछा है देखो आज शुक्रवार थी ना शुक्रवार दिन ब्लॉगटा नवमी शुक्रवार थिला तो ये माटी आलू बोईतालू अमृतभंडा ये सब बैगण ए सब जिनस सांग मैंने हाटू आसी बीट गाजर मूला कैप्सिकम भेंडी जन्नी पोटल बीन्स कंचा कदली काकुड़ी गाजर टमाटो बाओ केते हाटड़ा ही सब उठे आम धरी पलि आसु बोधे ये तो संध्या है संध्यार सब जिनस जाक सब धुआ होची अपा से जो तापी बुलांदी ना जो मिस्त्री कमर से धोई दौरान सब दी भाई जाक मिसिक खानी सब रखीदे सकाल सांग मैंने सब पूजा हम है आगे ओदा माने कौन से तेल कनारे पोछा हम सब लुहा सामान को तो गाड़ी धोवा आमर सरीगला से बापा आसीगले देखिए बारे कौन कौन कर ना ना बोली है ये ही ये संध्या बेल सेयार कर भाईना नहीं जोड़ा ए चाहटा ये नहीं हाँ एटा मुझे देदेवी निर चाह नि आस नि चाह चाय चाय देखो ये तो गाड़ी धुआ चलती माने ट्रैक्टर धुआटा सरीगला बाइकटा धुआ हम धोइले सांग मैंने सकाल सकाल काली पूजा हम मां दशहरा अच्छी तो दशहरा दिन आग दिन वीडियोटा सब धुआ धोई तो मुझे चाहटा पी सार गाड़ी धुआ धोई ना चाहटा थंडा हो ना है आउ केते सारा आज ना सांग मैंने प्रबल वर्षा मेघ आकाश जाक तो पूरा मेघ देख हे पूरा मेघ मु पूरा डकायत हो जाए देख पूरा मुहर लुगा गुड़े संध्या गला देख केते सारा मेघ केते वर्षा अलरेडी हो सारा नवमी रात आउ कड़े बुलिया ही जाई पालुन सांग मैंने मेढ़ देखी जाए कारण वर्षा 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 देख मुझे आतंकवादी पूरा संध्या गला मो मुहटा लुचिले कि देखा मत देखा हाँ चलो वेलकम बैक टू माय चैनल प्रभासिनी लाइफस्टाइल सांगने आप सब मुझे तो बहुत बढ़िया अच्छे देखो से सब तो कम देखेली आउ कि कही नी चलते ए स्वागत करूँ मो चैनल को चलो आज राति ही ब्लॉगटा स्टार्ट करवा दिन जाक एत सारा कम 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 सांगने आज एल भी आसीपारे आउ कि भी करें चलते आज ये मुझे कहली ना सानजा आसबनी तो पलैलानी सानजा आम रखाई समस्ते आसिया खुशी आज होम चिकेन है राति हम आम चिकेन सब किए कुआडे गल एला हे देख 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 हे देखला कह दे गुड इवनिंग कह दे गुड इवनिंग देखला मेरे सुंदरी नानी पलैला कहला मोर समस्त आई लगे मुझे खुशी आ घर भर्ती कौन कहलु हाँ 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 अपा तमें गोटे स्टार्ट कर ना है आज ब्लॉग टाइप स्टार्ट है राति स्टार्ट कली कह दियो गुड इवनिंग कह दियो
देखिले सांग मैंने आम तीन जा पड़ी बेटाबटी हो गलु है देखिले सान जा मोर पलि आइला घर आमर भती सब वेट करते ना मुझे कहूली सान जा आसो आसीगला मो झील मत पलि आसला पु आसो से बैक ओदा है मो दिवर आउ छोटू है बाबे हेडी चलची टमाटो कटा हो टमाटो चारू को चिकेन किए कौच काली वीडियो करছি আজি যাই পালেনি সাংମାନେ আজি বেশি কাম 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 আউ থে কালি के ଯିବା दशमी सकाळ पाइले केते सारा काम आउ एबे रात्रि सब तो आज घर द्वार सब सफा गला पोछा पोछी हो गला सब होला एबे रात्रि रंधा हो चिकेन है सप्तमी अष्टमी थिला बोली हे नथिला आज नवमी हो गलानी तो चिकेन खाइबे समस्त रात्रि हम काली की दशमी हम सकाळे समस्त भेट होती रात्रि हम रेसिपी ना कोन चिकेन खाइबो से चिकेन खाइबनी चिकेन खाइबनी हम सब पिला जाक आस सब जाइए सन्ध्या ठाकुर देखी गले आउ सियाड़ सब एंजॉय करके आइले आउ है पिला नु देखे देख आमर आसी जिलापी ओह गरम गरम अच्छी नेलो खाबू नेलो खा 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 चलो खाइबा गोटे गोटे मेरे के जिलापी खाया ये देखी खा ओह भल लगे ना गरम अच्छी खाऊ तू ना रे मंटू खाइबू हाँ और टे पर खाइबू आम खाइबू ओह गरम अच्छी सामान देखा गरम गरम जिलापी आम खाइबू के सारा जिलापी आस पिला सब बुली जाइए ना दही अच्छे जिलापी तो आम आसी जाइए छतु दिवर आनले श्रावण कढ़ आसला आसिक रास्तार तो श्रावण कढ़ एत जगह आसी धोइबा राति भी हम श्रावण कढ़ आउ चिकेन चलतु देखा हाँ चलती चलती ये बापाले दी ना लगी पड़ी रोसैयारे जड़े चकुली जड़े चिकेन है सांग कहली ना चिकेन देखनी तो आलू रसुण एटा कौन पकाओ मांसरे ये बापा लो आज आमर मांसरे पड़ो रसुण दीटा पकवा है अदा रसुण पेस्ट पड़गला आज रांधिब मो सान जार हाथ तैयारी आज खाइबा चिकन चिकन चिकेन तो पकईदेला कौन पकड़ पिज भाजी गला अदा रसुण पकईला आउ सब पड़ो मसला मछली आउला ये आम चकुली पिठा चलती दीटा गला रांधि लगी आउ गोटे मु खाली देखना है कैमेरा मैन है मो सान पड़े मु खाली कैमेरा मैन ये रांधिब आ मु खाली खाई ये देखे धो कि ना रांधिकी कैमेरा मैन खाली शूटिंग देख देख कहिए देखिले सांग मैंने सान आइला पावर टा बढ़ला है से दिन तू कह अपा को अपा टे क्यों कहे मत कौन आया कही ये आइला गुरु आपको टे बल मिलला आवाज टे बाहर अपा देखिले आम तीन जा होमती ये देखी ना तीन जाक नुआ हाँ नुआ सब्सक्राइब भाई भौणी पचार तुम सान जा कि सान जा कि ये हूँ मोर सुंदरी सान जा देखिले इमती आसीगले टे हस मजाक लगे गमा माने ये टाइम पास हो जाए गोटे सदा गोटे खुशी आ खुशी ना मतलब देवी घुसी कौन लगी नहीं लो से टावर टावर हाँ टावर ब्लैक टा बाहरी गला कौन पोको पकड़ देदेल पुणी चलो सर रेडी करा करी करिवे पकईदेला सब ये तो प्रिपरेशन हम बंधा होता ना कुकुड़ा से कुकुड़ा जाक सांग मैंने कहे कुकुड़ा कुआड़े गला कुकुड़ा कुआड़े गला यहाँ ही कुकुड़ा जाक चिकेन होगा चलो देसी चिकेन बसुन तो हम पशिगला चकुली कर रेसिपी क्या देखेनी है सका चकुली होता आ देखेनी सका किसी कल राति टे ब्लॉग टा स्टार्ट कली जा आसला आ सब पिला बुलिया पड़े चलते से चिकेन कर आज सान जार हाथ तैयारी चिकेन खाइबा छतु आसे श्रावण कढ़ छतु आस दीर आसला रास्तार आनले तो श्रावण कढ़ हम छतु
ଆଉ ଚିକେନ ହବ, ଭାତ, ଚାରୁ କରାହେଇଛି, ଡାଲିଟା ତ ଖତମ ହେଇଯାଇଛି, ଚାରୁ କରାହେଇଛି ଆଜି ରାତିରେ। ଚାଲ ଖାଇଲା ଆସିକି ଛତୁ କଲା ଆସିକି ଆପଣଙ୍କୁ ଦେଖଉଛି। ଆଉ ଏଇଠି ହେଉଛି ସାଙ୍ଗମାନେ ଦେଖନ୍ତୁ ଛତୁ, ଶ୍ରାବଣଙ୍କର ଛତୁ, ତାକୁ ଯେଉଁ ବତରା ହେଇଥିଲା ନା ମଇଳା ପାଣିଟା ଫୋପାଡ଼ିକିରି ହଳଦୀ ପାଣିରେ ତାକୁ ଭଲସେ ଭିଜା ଯାଇଥିଲା। ତ ଏବେ ସବୁ ସଫା କରିକି ଓଳା ହେଇଗଲାଣି। ତାର ଏଇଟା ଆଜି ବି ଏତେ ବି ପୋକ ନାହିଁ ଆଇଁରେ ହେଲା, ପୋକ ନାହିଁ। ବୋଉ ତାକୁ ଟିକେ ଟିକେ ଏମିତି କୋଇଲା ଟାଇପ୍ର କରିଦେଉଛନ୍ତି। ବୋଉ ବସିଛନ୍ତି ଖାଲି ଟାଇମ୍ ନା, ଆଉ ସବୁ ଓଳେଇ ଦେଉଛନ୍ତି। ଏଇଟା ଅପା ବସିକି ସବୁ ପରିବା କାଟୁଛନ୍ତି, ମାନେ ଚିକେନ୍ ହେବ ଆଉ ଛତୁ ହେବ, ସବୁ ପେଷ୍ଟ ହେଲା ଆଉ ଏଇସବୁ ପିଆଜ ଟମାଟୋ ଏସବୁ କାଟୁଛନ୍ତି। ଏଇଠି ନା ବଡ଼ ଭାଇନା ବାବୁ ଛୋଟୁ, ଏଇ ହେଉଛି ସାନ ଦିଅରଙ୍କର ପୁଅ, ଇଏ ଛୋଟୁ। ଆଉ ବଡ଼ ଭାଇନା ସବୁରେ ମାନେ କହିଥିଲି ନା ଲଗା ହେବ ତେଲ, ସବୁରେ ତେଲ ଲଗେଇ ତେଲ କପଡ଼ା କରିକିରି ସବୁ ଲୁହା ଯାକ ସବୁ ଜିନିଷରେ ପୋଜିକିରି ରଖା ହେଇଯାଉଛି, ସଜା ହେଇଯାଉଛି। କାରଣ କାଲି ସକାଳୁ ସକାଳୁ ସଜ ହେବ, ସଜ ବସିବ। ଏଠି ଅଲରେଡ଼ି ସବୁ ଧୋଇକିରି ରଖା ହେଇଗଲାଣି। ଏଠି ତ ସବୁ ସଫା ଚାଲିଛି। ତାପରେ ବସିବ ଆମ ସାଙ୍ଗମାନେ କ'ଣ, ଚାଲନ୍ତୁ ରୋଷେଇ ଘରେ ଯିବା ଦେଖିବା। ଆଉ ରୋଷେଇ ତ ଅଲରେଡ଼ି ଛତୁ ତ ରେସିପି ଦେଖେଇଛି, ଏମିତିରେ ବି ଛତୁ ଅଲରେଡ଼ି ହେଇଗଲାଣି। ଏପଟେ ହେଇଥିଲା ଆମ ଛତୁ, ରାତିରେ ବି ଚିକେନ୍ ହେଇଥିଲା ନା। ଯେଉଁମାନେ ଚିକେନ୍ ଖାଇବେନି ସେମାନେ ଆଉ ଖାଇବେ ମାନେ କ'ଣ ଶୁଖୁଆ। ତ ଆଜି ବି ଏମିତି ବାଡ଼ ପଡ଼ିଛି ଦେଖ, ଆଜି ବି ନନଭେଜ୍ ଆଉ ତ ଏଇପରି ବାଡ଼ ହିଁ ପକାଇ ଦେଇଛୁ ଆଉ ଛିଟକା ମାରିବ ବୋଲି। ତ ଏଇଟା ହେଉଛି ଆମର ଶୁଖୁଆ ଭଜା। ଦେଖ ୱାଓ, ଶୁଖୁଆ ଭଜା ବଢ଼ିଆ ସେ ହେଇଛି, ପାଟିରୁ ହିଁ ଲାଳ ବାହାରି ପାରିବ ଯେମିତି ହେଇଛି। ତାପରେ ତ ଆମର ହେଇଗଲାଣି ଚିକେନ୍ ବି ରେଡ଼ି ହେଇଗଲାଣି ସାଙ୍ଗମାନେ। ଦେଖନ୍ତୁ ଦେଶୀ ଚିକେନ୍, ଓ କେତେ ସୁନ୍ଦର ହେଇଛି, ଲୁକ୍ଟା ଦେଖନ୍ତୁ ଖାଲି ହେଲା, ତା ଲୁକ୍ଟା କେତେ ବଢ଼ିଆ ଅଛି, ମସ୍ତ ଦେଶୀ ଚିକେନ୍ଟା। ଆଉ ସମସ୍ତେ ଆସିଲେ ନା, ଆଉ ଖିଆ ହେଇଯିବ। ଆଜି ଶୁକ୍ରବାରଟା, ଶନିବାର ତ ଦଶହରା, ଶନିବାର ଦିନ ଖିଆ ହେବନି, ଫେରେ ରବିବାର ଯାଇକିରି ହେବ। ତ ଏଇଟା ସାଙ୍ଗମାନେ କରିଦେଇଛନ୍ତି ଚିକେନ୍, ଶୁଖୁଆ, ଆଉ ଏଇଟା ହେଉଛି ଛତୁ ହେଲା। ମୁଁ ଆଉ ପଛେ ମଧ୍ୟ ଦେଖନ୍ତୁ ଆମର ସାଙ୍ଗମାନେ ଏଠି କ'ଣ ଚାଲିଛି। ହାଣ୍ଡିରୁ କଢ଼ା ହଉଛି ମାଉଁସ ଦେଶୀ ଚିକେନ ମାଉଁସକୁ କଢ଼ା ହଉଛି। ଅପା କାଢ଼ିବାରେ ବ୍ୟସ୍ତ। କ'ଣ ପାଇଁ କଢ଼ା ଜାଣିଛନ୍ତି? ଦେଖ କେତେ ସାରା ଗିନା, କିଏ ଗଣିକି କହିବ କେତେଟା ଗିନା କେତେ ଜଣ ସବୁ ଖାଇବେ ହେଲା। ତ ଆମର ତ ଜାଣିଛନ୍ତି ଜଏଣ୍ଟ ଫ୍ୟାମିଲିରେ ଯେ ଜଣ ଥାଏ ସେତେଟା ପ୍ଲେଟ୍ ନିଆ ହେଇଯାଏ। ତାପରେ ସବୁକୁ ସମାନ ଭାଗ ବାଣ୍ଟିକି, ମାନେ ସମାନ ନାହିଁ, ଟିକେ ପୁଅ ପିଲାଙ୍କୁ ଟିକେ ଅଧିକ ମାଇନା ମାନେ ଆମର ସବୁ ପଛରେ କୁଞ୍ଚୁମ ଟିକେ ଆଉ ସେମିତି ଆଉ ହେଲା। ତ ଏଇପରି ସବୁ ବଢ଼ା ହେଇଯାଏ। ତାପରେ ଖାଇବେ ସମସ୍ତେ ନା କ'ଣ। ତ ବଢ଼ାଣି ହେଉଛନ୍ତି କାହିଁ ଦେଖ ତମ ମୁହଁଟା, ଏଇ ବଢ଼ାଳି ହେଉଛନ୍ତି ଅପା ହେଲା। ଏମିତି ଚିକେନ୍ କଷା ଝୋଳ ହେଇଗଲା, ସବୁ ପ୍ଲେଟ୍ରେ ବଢ଼ା ହେଇଗଲା। ଦେଖିଲେ ଭଲସେ ଦେଖିଲେ ପ୍ଲେଟ୍ ଗଣିକି କହିବେ କେତେ ଜଣ ହେଇଛନ୍ତି। ଆଉ ସେଇଠି ତ ଆମର ବସିଛି ସାନ ରାନ୍ଧୁଛି କ'ଣ ସେଟା ଛତୁ ଆଉ ଶୁଖୁଆ। ତ ଅଲରେଡ଼ି ଦେଖିଥିଲି ହେଇ ଆସିଲାଣି। ଅବସ୍ଥା ଘାଇଲା ସାଙ୍ଗମାନେ କିଚେନ୍ର। ତ ସଫା ହେବ, କିଚେନ୍ ସଫା ହେବ, ସିଆଡ଼େ ବାସନ ମଜା ହେବ, ସଫା ପାଇଲେ ପୂଜା, ସିଆଡ଼େ ଭାଇ ସବୁ ସଜେଇ ଦେଲେଣି। ସେଇଟା କ'ଣ ଯେଉଁ ସାମାନ ଯାକ ପୂଜା ହେବ। ଆମର ତ ମହାନ ଲୋକ ଜାଣିଛନ୍ତି, ସବୁ ଯେତିକି ସବୁ ଆହୁରି ମିସ୍ତ୍ରୀ କାମ ବି ହୁଏ। ଗାଡ଼ିର ସବୁ ପାର୍ଟ, ଧାନ ଓଜନର ସବୁ ଜିନିଷ ତ ଦେଖେଇଲି ସେତେବେଳେ। ସବୁ ଜିନିଷ ଧୋଇକିରି ସବୁ ଭାଇ କ'ଣ କଲେଣି ସେଟାକୁ ମାନେ ତେଲ ଲଗେଇକି ପୋଛିକି ରଖିଦେଲେଣି। ଚାଲ ଏଇଟା ସବୁ ଖାଇଲେ, କେତେ କାମ ଅଛି ଆହୁରି, ସମସ୍ତେ ଖାଇବେ ପିଲାମାନେ। ହେଇଗଲାଣି ନା ଛତୁଟା ହେଇଗଲାଣି ସବୁ ପତ୍ରରେ ଆଜି ଖାଇବେ ସାଙ୍ଗମାନେ ହେଲା। ପତ୍ରରେ ମାନେ ସବୁ ଅଧିକ ଲୋକ ହେଇଗሉ ନା, ପତ୍ରରେ ଆଜି ସବୁ ତୋ ପାଇଁ ବାଢ଼ି ଦେବୁ, ପତ୍ରରେ ହିଁ ଖାଇବେ। ଚାଲ ଅପା ବାଢ଼ି ଦେଲେଣି, ଖାଇଦିଅ ନ ହେଇ ବସିକି ଖାଇଦେଲେଣି। ଯିଏ ବାଢ଼ୁଛନ୍ତି ମାତ୍ର ସିଏ ନ ଖାଇନି, ତାଙ୍କେ ଖାଇବେନି। ବୋଉ ଖାଇବେନି ଚିକେନ୍, ଅପା ବି ଚିକେନ୍ ଖାଇବେନି, ଆଉ ଆମେ ସବୁ ଖାଇବୁ ଆଉ। ତାଙ୍କେ ଖାଲି ବଢ଼ାଳି, ଆମେ ସବୁ ଖିଆଳି, ବୁଝିଲ। ଆମେ ସବୁ ଖିଆଳି, ତାଙ୍କେ ସବୁ ବଢ଼ାଳି। ଚାଲ ପିଲାମାନେ ସବୁ ଡାକିବା, ପିଲାମାନେ ସବୁ ଖାଇବେ। ଆସରେ ପିଲାମାନେ ଖାଇବ। ଦେଖିଆ ସବୁ କିଏ କ'ଣ କରୁଛନ୍ତି। ବାପା ବୋଉ ସବୁ ବସିକି ତାସ ଖେଳୁଛନ୍ତି। ଦେଖ ବାପା ବୋଉ ସବୁ ଖେଳୁଛନ୍ତି ତାସ ଖେଳ ହେଉଛି। ଭାଇ ଏଇଠି ଚିଠି ପାଠ ଦିଅର ଆସିଲେ, ବିନୋଦ ଆସିଗଲେ। ଏବେ ସମସ୍ତେ ଖାଇବେ। ବାପା ବୋଉ ତାସ ଖେଳ ଚାଲିଛି ବାପା ବୋଉଙ୍କର। ଦେଖିଲ ଅଣା ହେଇଥିଲା, ତାସ ଅଣା ହେଇଥିଲା ଖରାବେଳେ ଖେଳିବା ପାଇଁ। ତାଙ୍କେ ଖେଳୁଛନ୍ତି ଆଉ, ରନ୍ଧା ହେଇନି ବୋଲି, ବଢ଼ା ହେଇନି ତ ଖେଳୁଛନ୍ତି। ଆଉ ଚାଲ ଖାଇବ, ଉଠ
ଦେଖିଲେ ମୁଁ ବାପା ବୋଉ ତାସ ଖେଳିବାରେ ଲାଗି ପଡିଛନ୍ତି ବସି ପଡ଼ିଲେ ସମସ୍ତେ ଖାଇବାକୁ ଆଜି ଭୋଜି ଖାଇବା ଏପଟେ ଟିକେ ଅନେଇ ଦେଇଥିଲେ ଛୋଟୁ ବାବୁ ଏରା ସବୁ ଏଠି ଘରେ ବସି ପଡ଼ିଛନ୍ତି ଖାଇବାକୁ ଆମର ଖାଇବାର ସରିଲାଣି ଆମର ହେଇଛି ତ ଭାତ ଡାଲି ଆଉ ସିଏ ଚାରୁ ଖାଉଛି ତମେ ବି ଚାରୁ ହେଇଛି ଡାଲି ବି ଥିଲା ଆଉ ଚିକେନ ଆଉ ଛତୁ ତରକାରୀ ଆଉ ଶୁଖୁଆ ବି ହେଇଛି ତାମାନେ ଖାଇବେ ଯିଏ ଆମିଷ ଖାଉନାହାନ୍ତି ଚलो आज देसी चिकेन नहीं रे मटन परा लगे देसी चिकेन टा मुझे बही पड़ी भाई भाई ओहो चलला मन खाइबा आम सब बाढ़ी देलु ये बाढ़ी देल तो बसिली आ बाढ़ी लासिक देखे पारनी से घरे बस भाईना आकोट दे आज झील सर से घर तू पीऊ रे ग्लास दे पूरा आ गए ग्लास आने दे चल से बाढ़ देले से घर बसबे गोटे गहली आला समस्ते एकाठी सियाड़े खाया ଏବେ ପଳବ ନା କ'ଣ ଏ ବାଲିମେଳା ଯିବ ଏ କାଲିମେଳା ବେଡ଼ିଂ ପତ୍ର ଧରିକି ଚାଲିଲେ ତାଙ୍କେ ଅଧରାତିରେ ତାଙ୍କର ଡ୍ୟୁଟି ଅଛି ପଳେଇଲେ ଛାଡ଼ିକିରି ଏମାନଙ୍କୁ ଚାଲ ଏମାନେ ଖାଇସାରିଲେ ଆମେ ସବୁ ଖାଇବୁ କାମ ଅଛି କେତେ ସାରା କାମରେ ବାପା କ'ଣ କରିବା ଆଉ ଖାଇବୁ କି କ'ଣ ଆଉ କରିଦେବି ତ ଡାଲି ଖାଇବୁ ରେ ଛୋଟ है सब खाई सर देखिले सांग समस्त खाइबा सरीगलानी आ से घर तो भाईना हरिका सब बस भाईना झील सब से घर बस आठे बापा बस से घर देखा जा कि नहीं से घर बापा बस दांड घरे बापा सब बसती सांग मैंने आमर फैमिली किपरि सब फैमिली आज एकजुट हो गले दिह तो पलैले छाड़ी दे पिला फिर काली आसवे बोधे ड्यूटी अच्छी ना आउ चलो मैंने खाई सारे आम खाइबू रातिर सब कम सर सामने वीडियो टी पड़ा सियोर कहे भल लगे गोटे लाइक सब्सक्राइब कमेंट करदे शेयर करेंगे सामान सहित जहाँफल समस्त देखिपारे आज जो मैंने देखुं थैंक यू सामने चलते भेटा आ गए नुआ ब्लॉग रे बाय बाय कह दियो सरीगला वीडियो आज बाय तू गुड नाइट कह दे रे तुमने गुड नाइट कह दे रे ओहो तू करे गुड नाइट कह दे रे आ पाटर किसी बाहर ता पाटर किसी बोले किसी बाहर है मैंने हो एमती आमर सरला आज ब्लॉगटा एमती सब आसला आसला कल दशहरा आज आसला से समस्त सागे सेयार करदेली सामने आम परिवार देखिले समस्ते एकजुट हो गलु किपर लगला सियोर कहे आगु आ सरप्राइज अच्छी वेट करता सरप्राइजटा देवी आगु बनइले चल रखा भेटा गोटे नुआ ब्लॉग रे।